चुपचाप ढंग से बजे। BS6 SP 125 देख सकते हैं, मोबिल नहीं निकला गाड़ी में। और इंजन का साउंड कैसा हो गया है। पूरा इंजन का लग गया है। होंडा SP BS6 OBD2। इसका रॉकर में प्रॉब्लम आया, इंजन बिना मोबिल का चला, लगभग 100-200 सब रिंग पिस्टन सब खत्म हो गया किलोमीटर के आसपास। इसका हाफ इंजन बनने वाला है, आप लोग को फुल वीडियो मिलेगा। ये कैमशाफ्ट है, देख सकते हैं बिना मोबिल के चलने के कारण पूरा ख़राब हो चुका है। और ये इसका रॉकर है, बैरिंग लूज हो गया है। और इस रॉकर का तो बैरिंग सीज हो गया है, एक का सीज हो गया, एक का लूज हो गया है। अब ब्लॉक को देख सकते हैं, ब्लॉक में पूरा घर्षण से कट गया है ब्लॉक। और इंजन का काम SP 125 होंडा का जेन्युइन पार्ट्स है। सिलेंडर ब्लॉक पिस्टन का किट है पूरा। इसका दाम 3145 रुपया का है। देख सकते हैं जेन्युइन पार्ट्स है। और ये आपका कैमशाफ्ट है। कैमशाफ्ट का दाम है आपको 974 रुपया। और ये रॉकर है, 2 रॉकर है, एक का दाम 243 है, दोनों का उतना ही होगा 243। ये मोबिल है आपको होंडा का ओरिजिनल मोबिल 456 रुपया का। हेड गैस्किट है, प्लग है। होंडा SP 125 OBD2 मॉडल गाड़ी है। और इसका जो ब्लॉक लगा था इंजन में पहले वाला वो ये है, ये ब्लॉक है। इसमें ये इंजन टेम्परेचर सेंसर है इसका, जो कि इसमें लगा हुआ था, ठीक है। अभी इसमें इसके इंजन में नया ब्लॉक डाला गया है, तो ये ब्लॉक नहीं होने के कारण इसमें ये पहले वाला मॉडल का ब्लॉक डाला गया है, जिसमें कि सेंसर इसका अलग आ जाता है। क्योंकि इसमें सेंसर के साथ लगाने वाला नट का गुना नहीं बना हुआ है, ना ही है इसमें, और इसमें ये बना हुआ है, ठीक है। तो आगे जब इंजन स्टार्ट होगा, जब गाड़ी में लगेगा, तो देखा जाएगा कि ब्लिंक का प्रॉब्लम आता है या फिर सेंसर कुछ और भी शो करेगा, तो आप लोग को इन्फॉर्म किया जाएगा।